जो बच्चों को ठंड बहुत जल्दी लग जाती है, चाहे बारिश का मौसम हो चाहे सर्दी हो, बच्चों को 1 से 2 गिलास के हिसाब से मैं तुलसी के डालेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास बड़े पत्ते हैं तो मैंने 2 डाले हैं, एक बाद में ऐड कर दूँगी। तो अगर आपके पास छोटे हैं तो 3 से 4 भी डाल सकते हैं। 3 से 4 यहाँ पर मैंने लौंग डाल दिए हैं तो आप जो क्वांटिटी है उसको बढ़ा सकते हैं। तो 2 जो इलायची है उसको थोड़ा तोड़कर डालेंगे जो है हमें इस रेमेडी में मिल जाए। और यहाँ पर मैंने सौंफ डाल दी है आधी। और बिल्कुल अभी गर्मियों का सीजन चल रहा है तो आप अजवाइन को थोड़ा कम डालिए। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल थोड़ी सी अजवाइन को डाला है और बिल्कुल चुटकी भर हमने इसमें हल्दी डाली है। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहती है हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करने में। और बच्चों को अगर कोई भी पेट दर्द वगैरह या कुछ भी है तो उसके लिए भी जो ये राहत देगी। और इसके बाद जो है मैंने एक तुलसी का पत्ता और डाल दिया है और अब हम इसको जो है गैस चलाकर बिल्कुल लो फ्लेम पर जो है पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक कि इसमें से जो है 2 गिलास से 1 गिलास ना बन जाए। तो यहाँ पर मैं 1 गिलास पानी और ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर हम आधे गिलास जितना ही पानी या फिर 1 से थोड़ा कम जितना पानी रह जाए तब तक हम इसको उबालेंगे। तो यहाँ पर मैं दूध ऐड कर रही हूँ। अगर आप इसको काढ़े की तरह पी सकते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेकिन तो आप भी जब भी इसको पीने का मन हो तो आप इसमें दूध ऐड करके आप भी जो है बड़ों को भी दे सकते हैं। और छोटे बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट छोड़ दिया था। तो अभी हम इसको जो अच्छे से पका लेंगे लो से मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल आधा रह चुका है। अब हम इसको जो है बच्चों को दे सकते हैं जिससे उनकी सर्दी और खांसी छूमंतर हो जाएगी। तो